स्वागत है नया इंडिया टीवी के आज प्रोग्राम के पार्ट 2 में। इसमें पर्दे के पीछे की बातों, राजनीति को बताने वाली गपशप है तो हल्ला प्राप्त मुद्दे का, मसले का खुलासा भी। सो सुने और पाएं बेबाक बेधड़क जानकारी, वह सोचें कि क्या सही है और क्या गलत। पहले जाने सुने आज की गपशप। भाजपा पूरी ताकत से ओडिशा में चुनाव लड़ रही है, पर नवीन पटनायक अपनी पुरानी सहयोगी के प्रति कोई आक्रामकता नहीं दिखा रहे, उल्टे उसके प्रति सद्भाव दिखा रहे हैं। उन्होंने विपक्ष की ओर से लाए अविश्वास प्रस्ताव पर केंद्र सरकार का साथ दिया और राज्यसभा के उपसभापति के चुनाव में भी केंद्र सरकार का साथ दिया है। खबर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद उनसे बात की थी। अविश्वास प्रस्ताव से पहले प्रधानमंत्री ने उनसे बात की थी और उसी समय उपसभापति के चुनाव में भी उनका समर्थन मांगा था। तब उन्होंने कहा था कि गैर भाजपा उम्मीदवार को समर्थन देने में उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। असल में पटनायक किसी हाल में विपक्ष के साथ नहीं दिखना चाहते, क्योंकि उनकी विपक्ष की छवि उनको अच्छी नहीं दिख रही और दूसरे वो मैसेज भी नहीं देना चाहते कि उनका कोई निजी झगड़ा मोदी के साथ है, जैसा कि दूसरे प्रादेशिक क्षत्रपों ने किया है। उड़ीसा में वैसे भी मुस्लिम वोट बहुत कम है, इसलिए मोदी विरोध से कोई बड़ा राजनीतिक फायदा नहीं होने वाला। तभी उन्होंने दिल्ली में सरकार का समर्थन कर दिया। हालांकि उनकी ये राजनीति भाजपा के लिए नुकसानदेह है। भाजपा के प्रदेश के नेता इसे समझ रहे हैं और दिल्ली में विपक्ष को काबू में रखने के लिए ऐसा होने दे रहे हैं। शिवसेना ने विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर सरकार की मदद की और फिर उपसभापति के चुनाव में भी सरकार की मदद की है। असल में बीजेपी की तरह शिवसेना भी भाजपा के साथ आने का रास्ता बंद नहीं करना चाहती। शिवसेना ने ये कमाल की राजनीति की है कि वो सरकार के साथ भी है और सरकार के विरोध में भी। उसने चंद्रबाबू नायडू की तरह भाजपा से नाता नहीं तोड़ा। वो न तो सरकार से अलग हो रही है और न विपक्ष के साथ जुड़ रही है। इसके जवाब में शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ये लचर तर्क दे रहे हैं कि उन्होंने अपने नेताओं को सरकार में इसलिए रखा है ताकि वो अनुभव ले सके। पहले उनके दो मुख्यमंत्री रहे हैं और उनके दर्जनों नेताओं ने अनुभव ले रखा है और केंद्र में भी अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में उनके सांसद मंत्री रहे हैं। सो अनुभव लेने के लिए सरकार में बने रहने का तर्क बहुत बचकाना है। असल में शिवसेना भी भाजपा के साथ पुल तोड़ना नहीं चाहती। वो सिर्फ दबाव की राजनीति कर रही है ताकि पिछले फॉर्मूले पर सीट बंटवारे के लिए भाजपा को तैयार किया जा सके। अगर भाजपा वो फॉर्मूला नहीं मानेगी तभी तालमेल टूटेगा, नहीं तो दोनों पार्टियां चुनाव में भी साथ रहेंगी। आप देख रहे हैं सोचें, सोचना जरूरी है। अब है खुलासा। ताजा सुर्खियों में और बहस में जिस बात ने आपको भड़काया है या कंफ्यूज किया है, उसका मतलब क्या है और ओर छोर क्या, इसे समझने के लिए अब देखें आज का खुलासा। केंद्र सरकार के खिलाफ विपक्ष के लाए अविश्वास प्रस्ताव के बाद अब राज्यसभा के उपसभापति पद के चुनाव में भी विपक्षी एकता की झलक दिखी है। ये अलग बात है कि विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव पर भी हार गया था, पर उपसभापति के चुनाव में भी हार गया। पर इन दोनों घटनाओं से पक्ष और विपक्ष के बीच लड़ाई की रेखा खिंच गई। साथ ही पार्टियों की पहचान भी हो गई कि रेखा के किस ओर कौन खड़ा है। जिनको अंततः भाजपा के साथ जाना है उनकी पहचान हो गई है। अच्छा हुआ कि लोकसभा चुनाव में समय रहते इसकी पहचान हो गई। ये तय हो गया है कि तेलंगाना में सरकार चला रही तेलंगाना राष्ट्र समिति को भाजपा के जाना है। वाईएसआर कांग्रेस अंततः भाजपा के साथ जाएगी। शिवसेना को भी अंत में भाजपा के साथ ही रहना है। बीजू जनता दल ने भी साफ संकेत कर दिया है कि वो भाजपा से दूर नहीं है, भले राज्य में कैसी भी लड़ाई चल रही हो। हालांकि ऐसा नहीं है कि जिन लोगों ने अविश्वास प्रस्ताव और उपसभापति के चुनाव में भाजपा का विरोध किया है वो सब सेकुलर राजनीति के खिलाड़ी है और बाद में किसी मुकाम पर भाजपा से नहीं जुड़ेंगे। पर कम से कम लोकसभा चुनाव से पहले उनका मोर्चा स्पष्ट है। वो भाजपा से लड़ रहे हैं और इस लड़ाई में विपक्ष के साथ रहेंगे। आमतौर पर ये कहा जा रहा है कि अगर विपक्ष एकजुट होता तो राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव विपक्षी उम्मीदवार जीतता, पर ये एक मिथक है। विपक्ष की कई पार्टियां ऐसी हैं जिनका रुझान शुरू से भाजपा के प्रति रहा है और अहम मौकों पर वो भाजपा का साथ देते रहे हैं। इनमें ज्यादातर ऐसी पार्टियां हैं जो पहले भाजपा के साथ रह चुकी हैं और कुछ ऐसी भी पार्टियां हैं जो भविष्य में भाजपा के साथ जाना चाहती हैं। जो पार्टियां अविश्वास प्रस्ताव और उपसभापति चुनाव में विपक्ष के साथ नहीं आए, असल में विपक्षी खेमा पहले से उनको अपने साथ नहीं मान रहा था। जिनके साथ रहने का पहले से भरोसा था वो साथ रहे। कांग्रेस के साथ वामपंथी पार्टियां खड़ी रही तो तृणमूल कांग्रेस भी खड़ी रही। सपा, बसपा और राजद यानी उत्तर भारत में 120 लोकसभा सीटों वाले दो राज्यों के मजबूत क्षत्र विपक्ष के साथ रहे। दक्षिण के 3 सबसे बड़े क्षत्र चंद्रबाबू नायडू, एम.के. स्टालिन और एच.डी. देवगौड़ा की पार्टी विपक्षी खेमे के साथ जुड़ी रही। जो अलग रहे वो अगले लोकसभा चुनाव की विपक्षी रणनीति में बहुत अहम नहीं दिख रहे। अगले चुनाव में भाजपा का विजय रथ रोकने के लिए जिन पार्टियों की जरूरत है वो विपक्ष के साथ रहे। इस लिहाज से समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का खास महत्व है। दोनों अगर साथ साथ लड़ते हैं और विपक्ष के खेमे में रहते हैं तो भाजपा को बड़ा झटका लगेगा। ये दोनों लगातार विपक्षी खेमे के साथ हैं। इसी तरह अगर कांग्रेस, तृणमूल और लेफ्ट साथ रहे तो पश्चिम बंगाल में भाजपा का खाता नहीं खुलेगा। ये तीनों अविश्वास प्रस्ताव और उपसभापति के चुनाव में साथ रहे हैं। आगे क्या होगा ये नहीं कहा जा सकता, पर अभी
तीनों साथ हैं। इसी तरह राष्ट्रीय जनता दल दोनों मौकों पर कांग्रेस के साथ रहा। झारखंड मुक्ति मोर्चा का कोई राज्यसभा सांसद नहीं है, पर अविश्वास प्रस्ताव पर लोकसभा में उसने विपक्ष का साथ दिया। इसी तरह कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस का एलायंस दोनों मौकों पर मजबूत दिखा। भाजपा का साथ छोड़ने वाली टीडीपी कम से कम अगले लोकसभा चुनाव तक विपक्ष के साथ है। इसी तरह इस बार दक्षिण में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें जीतने वाली संभावित पार्टी डीएमके भी कम से कम लोकसभा चुनाव तक विपक्ष के साथ है। अविश्वास प्रस्ताव और उपसभापति का चुनाव जीतने से भाजपा और एनडीए का मूड बम बम है। भाजपा लगातार जीतकर खुश है और साथ ही इस बात को लेकर भी खुश है कि विपक्ष एकजुट नहीं हो सका। पर असल में इन दोनों मामलों में जो पार्टियां विपक्ष के साथ नहीं आई, उनका रुख विपक्ष के सामने पहले से स्पष्ट था। विपक्षी खेमा उनको अपने साथ मानकर नहीं चल रहा। विपक्ष के रणनीतिकारों को लग रहा है कि अगर इन पार्टियों ने भाजपा का विरोध किया तो ठीक है और नहीं किया तब भी ठीक है। इसलिए कांग्रेस और विपक्ष के दूसरे नेताओं ने इनके ऊपर ज्यादा भरोसा नहीं किया और न इनसे बात की। संसद के मॉनसून सत्र में हुई दोनों घटनाओं ने विपक्षी एकता को मजबूत किया है, तो साथ ही विपक्ष की एकजुटता की फॉल्ट लाइन भी जाहिर कर दी। अब विपक्षी नेता मान रहे हैं कि उनको अगले लोकसभा चुनाव के लिए रणनीति बनाने में आसानी होगी। YouTube पर नया इंडिया टीवी की इस चैनल पर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। वहाँ जो घंटी बनी हुई है उसे दबाएं ताकि नया एपिसोड अपलोड होते ही आपको सूचना मिले।